इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ फ्रेंड कि आप सैमसंग के मोबाइल फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को ऑन और ऑफ कैसे कर सकते हैं। मतलब कि दोस्तों जब आप कीबोर्ड से कोई भी वर्ड जो है यहाँ पर टाइप करें तो आपको साउंड सुनाई देना चाहिए या फिर नहीं देना चाहिए, तो इसकी सेटिंग आप कैसे करेंगे चलिए इस वीडियो में मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले आपको अपने सैमसंग मोबाइल फोन में आपको अपने कीबोर्ड को ओपन कर लेना है किसी भी मैसेज वगैरह टाइप करने के लिए। कीबोर्ड को ओपन कर लेंगे तो कीबोर्ड में आपको यहाँ एक सेटिंग आइकॉन मिल जाएगा, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसमें आपको यहाँ प्रीफरेंस का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे। फिर इसमें नीचे आएंगे तो आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा साउंड ऑन की प्रेस का। तो देखिए अगर बंद है तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये ऑन हो जाएगा। ऑन हो जाने से क्या होगा कि आप कीबोर्ड से कुछ भी टाइप करेंगे तो टाइप होने के साथ साथ आपको एक साउंड सुनाई देगा। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं साउंड सुनाई दे रहा है, तो ऑन रख देने से ये होगा। और अगर आपको बंद करना है तो आप यहाँ सेटिंग आइकॉन पर ही क्लिक करेंगे, प्रेफरेंस पर क्लिक करेंगे, नीचे आएंगे और साउंड ऑन की प्रेस, तो ये वाला सेटिंग बंद कर देंगे तो कोई भी साउंड आपको सुनाई नहीं देगा जब आप टाइप करेंगे। तो इस तरीके से आप जो है सैमसंग के मोबाइल फोन में कीबोर्ड साउंड को ऑन ऑफ कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया है लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।